अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है कशिफ राना और मैं एक ब्यूटिशियन हूँ। आज मैं नेचुरल आई मेकअप आपको वो करना सिखाऊंगी। आज मेरे मेकअप का फर्स्ट ट्यूटोरियल है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने आईब्रोज जेल से अपने आईब्रो को फिल कर लिया है। अब मैं एक कंसीलर से अपनी आई बेस बना रही हूँ और अपने आईब्रोज को नीट कर रही हूँ, हल्की सी ब्लेंडिंग कर रही हूँ। इसको अच्छे से मैंने ब्लेंड कर लिया है। नेक्स्ट मैं ग्लैमर्स वालों का कॉम्पैक्ट पाउडर लेके इसको आई बेस को फिक्स कर रही हूँ। यहाँ मेरी आई बेस तकरीबन बन गई है। देन मैं अपनी आईब्रो नीट कर रही हूँ। जो पाउडर आया है उसको डस्ट आउट कर रही हूँ। फिर मैंने क्रिस्टैन वालों का लाइट ब्राउन कलर लिया है और अपने आई पे ब्लेंड कर रही हूँ। ऐसे आप देख सकते हैं इनर कॉर्नर और आउटर कॉर्नर तक आपने इसकी अच्छी सी ब्लेंडिंग करनी है। स्टार्ट आपने आउटर कॉर्नर से करना है। आउटर कॉर्नर पे कलर लगा के तो इनर कॉर्नर तक आपने ब्लेंडिंग करनी है इसकी। देन थोड़ा सा कलर आपने आईलिड के नीचे लगाना है, उसको भी अच्छे से ब्लेंड करना है ताकि जो आई लुक हो वो बिल्कुल ही नेचुरल लगे, फेक ना लगे। इसको आपने अच्छे से ब्लेंडिंग करते जाना है। ब्लेंडिंग करने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन जब ब्लेंडिंग हो जाती है तो आई लुक बहुत अच्छा लगता है। अगर आई लुक में ब्लेंडिंग ना ही हो तो कोई सा भी मेकअप हो, बेशक सॉफ्ट मेकअप भी हो, वो भी शार्प लगना शुरू हो जाता है। तो ब्लेंडिंग मस्ट है। आप जितनी ज़्यादा आई पे ब्लेंडिंग करेंगे आपका मेकअप उतना अच्छा होगा। देन मेरे पास एक शिमर कलर है कॉपर कलर का, जिससे मैं हाईलाइट कर रही हूँ अपने आईब्रोज को और थोड़ा सा कलर अपने आईलिड पे लगा रही हूँ। देन इसके बाद मैं लाइनर अप्लाई करूँगी। लाइनर बिल्कुल मैंने पतली सी लाइन ही अप्लाई करनी है, विंग लाइनर में नहीं अप्लाई करूँगी क्योंकि हमने नेचुरल लुक देनी है। सो इसलिए हम सिर्फ एक पतली सी लाइन ड्रॉ करेंगे, कुछ ऐसे। लाइनर जो है मैं इस टाइम क्रिस्टैन वालों का यूज़ कर रही हूँ, केक लाइनर यूज़ कर रही हूँ। जेल लाइनर मैं नहीं यूज़ कर रही। ऐसे मैंने आई का शेप बनाई है, आपको समझ आ गया होगा। देन मैं मस्कारा अप्लाई करने लगी हूँ। ये देख सकते हैं मेरा मस्कारा डायरेक्टली ख़राब हो गया, बट कोई बात नहीं, मैंने सेट कर लिया है। मस्कारा में लेस से स्टार्ट की है मैंने। यहाँ मैंने लोअर लेस पे मस्कारा अप्लाई कर लिया है। मस्कारा मेरे पास जो है वो कलर एक्सप्रेस का है, जो कि बहुत ज़बरदस्त है। देन मैं जो थोड़ा बहुत मस्कारा नीचे लगा है उसे नीट करूँगी। यहाँ मेरा आई मेकअप हो गया कंप्लीट। अगर आपको मेरा आई मेकअप पसंद आया हो तो फ्रेंड्स लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।